एक जादुई छिपी हुई घाटी जो ऊंची हरी चट्टानों से घिरी हुई है, जिसके बीच में एक क्रिस्टल क्लियर पर्वत झील है। एक इंद्रधनुषी रंग का ड्रैगनफ्लाई पानी के ऊपर मंडराता है। एक डॉल्फिन खुशी से तैरती है और रेतीले फर वाली एक छोटी रेगिस्तानी लोमड़ी घास के मैदान पर आराम कर रही है। उज्जवल गर्म दिन का प्रकाश, हरा भरा और शांतिपूर्ण दृश्य। चट्टान के खिसकने से घाटी हिलती है, धूल हवा में उड़ती है। झील को पानी देने वाली धारा बड़े बड़े पत्थरों से अवरुद्ध हो जाती है। ड्रैगनफ्लाई हवा में चिंतित दिखती है। डॉल्फिन का सिर सिकुड़ती झील से बाहर निकलता है और लोमड़ी सतर्क खड़ी रहती है। हवा में धूल और तनाव के साथ नाटकीय रोशनी। तीनों जानवर झील के पास इकट्ठे होते हैं। ड्रैगनफ्लाई अपने पंख चमकाते हुए हवा में मंडराती है। डॉल्फिन आंशिक रूप से पानी से बाहर है और रेगिस्तानी लोमड़ी आत्मविश्वास से खड़ी है। वे दृढ़ संकल्प के भाव के साथ मिलकर योजना बना रहे हैं। पृष्ठभूमि में सूखी धारा का रास्ता और दूरी में चट्टानें दिखाई दे रही हैं। रेगिस्तानी लोमड़ी बेलों और डीले पत्थरों वाले पथरीले पहाड़ के रास्ते पर चढ़ती है। वह एकाग्र लेकिन साहसी दिखती है। उसके ऊपर ड्रैगनफ्लाई आगे की ओर उड़ती है, टोह लेती है। दोपहर की सुनहरी रोशनी के साथ आसमान साफ है। चट्टान के किनारे और हरी भरी हरियाली पैमाने और रोमांच का एहसास देती है। पहाड़ी नदी के शीर्ष पर बड़े बड़े पत्थर और उलझी हुई जड़ें पानी के बहाव को रोकती हैं। रेगिस्तानी लोमड़ी चट्टानों में गहराई में है, बेलों को खींच रही है, जबकि ड्रैगनफ्लाई मदद करते हुए इधर उधर भाग रही है। तनावपूर्ण माहौल, बादलों से घिरे आसमान से आती मंद रोशनी, पत्थर, लकड़ी और सूखी नदी के तल की विस्तृत बनावट। पानी नई साफ की गई धारा से बहता है। सूरज की रोशनी में चमकता हुआ डॉल्फिन नीचे भरी हुई झील से खुशी से उछलती है, हवा में छपाक उड़ाती है। ड्रैगनफ्लाई और लोमड़ी ऊपर से देखते हुए जश्न मनाते हैं। हरी भरी घाटी सुनहरी रोशनी और हलचल से चमकती है। शांत झील के किनारे तारों से जगमगाते आकाश के नीचे ड्रैगनफ्लाई एक चट्टान पर आराम कर रही है। डॉल्फिन शांति से तैर रही है और रेगिस्तानी लोमड़ी उनके बगल में बैठी है। जुगनू उनके चारों ओर धीरे धीरे चमक रहे हैं। शांत जादुई रात जिसमें पानी में प्रतिबिंब और दोस्ती और शांति की गहरी भावना है।